नेशनल हाईवे के पास ये एरिया आता है, पूरा आम का बगीचा है और यहाँ पर जो दिखाई दे रही है वो वर्कर है और पोल्ट्री फार्म यहाँ पर बसा हुआ है। बहुत ही घनी झाड़ियाँ वगैरह ऐसा एरिया है और यहाँ से जंगल भी स्टार्ट होता है। वहाँ यहाँ से पुणे पणजी बेलगाम पणजी रोड जाता है और इनको साफ दिखे पहले तो हाँ। तो पोल्ट्री और उनके बच्चे छोटे छोटे हैं, उनको खाने के लिए भी कभी कभी सांप आ जाते हैं। तो ये नज़ारा है, ये छोटे छोटे बच्चे हैं, बड़े कर उनको बेचा जाता है। बहुत पैमाने में, बड़े पैमाने में ये जो है व्यवसाय चल रहा है। और यहाँ पर काफ़ी जगह पर ये देखिए इस तरह से तो धूप सेकने के लिए किस तरह से आ जाते हैं ठंड में वगैरह। ये देखिए बेचारे जहाँ पर लाइट है वहाँ पर गर्मी होती है, तो वहाँ पर किस तरह से वो अट्रैक्ट हो जाते हैं बच्चे, आप देख सकते हैं। इनकी तो माँ नहीं है, इनको तो खाने के लिए इंसान बड़ा करता है और यहाँ पर उनको खाने के लिए नेचुरली सांप आ जाते हैं। बहुत प्रॉब्लम है, एक एक पाँव गिन गिन के रखना पड़ रहा है। हाँ किधर है जी वो? अरे इधर से नहीं आ सकते थे क्या? इधर से भी आ सकते थे ना। ऐसे है। ये देखिए नाग है और अरे ना उसमें कैमरे में आ रहा है ना। हाँ ये मारो ये ला कैमरा बराते चल कराता रहो। ये देखो हो गया, ऐसा बाहर आ गया। 7 से 8 फीट धामन इसमें से जा सकता है और नाग 5 फीट से भी लंबा इस जाली में से जा सकता है। तो संभल के रहना चाहिए। ये शांत तो सांप है, लेकिन अपने आप जब आ जाता है तो उसको भी गुस्सा आ जाता है। ये देखिए किस तरह से फल निकालेगा। अभी हमने उसको कुछ किया तो फल निकालेगा, नहीं तो ऐसा चला जाता है। हमने इसको छोड़ दिया, कहीं से भी जा सकता है। देखो इधर से भी ऐसा जा सकता है। तो वो हमें जानबूझकर कुछ नहीं करते, लेकिन अपने खाने के पीछे उसमें से चूहे वगैरह है तो उनको खाने के लिए सांप आ जाते हैं। लेकिन पोल्ट्री फार्म की जगह पर अगर आप पक्षी पालते हैं, आपको वो शौक़ है, तो उसमें भी सांप बहुत बार आ जाते हैं। तो ये थोड़ा सा शांत है, लेकिन एक फल निकाल रहा है तो देखिए जाने की हरकत ज़्यादा कर रहा है। तो सांपों के साथ स्वभाव जानना भी बहुत ज़रूरी होता है। लेकिन फिर भी मिला, आसानी के साथ मिला और शर्मीला है और गुस्से वाला ज़्यादा नहीं है। लेकिन जब उसके ऊपर हाथ पांव पड़ सकता है तो वो काट सकते हैं। संभल के रहना चाहिए हर जगह पर। और ऐसी कौन सी जगह नहीं है जहाँ पर हमने सांप नहीं पकड़ा है। तो आप संभल के रहिए, सुरक्षित रहिए। सांपों को बचाने का तो सफ़र जारी है, लेकिन जानकारी पहुँचाना मकसद है। आपको वीडियो पसंद आए लाइक कीजिएगा। उम्मीद है अब सब्सक्राइब आपने किया होगा, नहीं किया है पहली बार देख रहे तो सब्सक्राइब कीजिएगा। अपने लोगों में फैलाइए ताकि इस तरह की सांप जानकर लोगों तक पहुँचे और सांपों को बचाने का सफ़र निरंतर जारी रहे। फिलहाल रुकता हूँ, बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। जैसे कि मैंने कहा कि 37 मिनट में 2 सांप, उसमें से एक है मेरा गांव यल्लूर और साथ में देसूर पोल्ट्री फार्म में ये सांप था। जैसे कि घोनस का बच्चा मेरे गांव में पकड़ा था, उसको छोड़ता हुआ भी वीडियो बनाया, साथ में इसको जोड़ देंगे। और ये भी पोल्ट्री फार्म में 3 बच्चों को इसने खाया था और बैठा था। बहुत ही शांत दिखने वाला, लेकिन कितना उतना ही खतरनाक तरीके से उन बच्चों को उसने ये किया था छोटे। और क्योंकि फन नहीं निकाल रहा था और इस तरह से ये सांप है, देखिए देख सकते हैं, बहुत ही शांत। नाग में ऐसा बहुत कम पाया जाता है, अक्सर फन उठा के वो खड़े हो जाते हैं। और देखिए नज़दीक से ही देखिए, डर गया तो थोड़ा फन निकाल रहा है और इस तरह से टिकट वहाँ पर ये चला गया है। बाय बाय दोस्त। किसान को दिखाई दिया घास काटते होते सांप। वैसे तो घोनस बच्चा है, लेकिन लगातार कॉल और 37 मिनट में हमने 2 सांप पकड़े। लेकिन यहाँ पर नज़दीक मुझे जंगल था, इसलिए इसको छोड़ने का भी वीडियो तुरंत मैं बना पाया। क्योंकि अक्सर हमें कॉल रहते हैं दोस्तों, तो सांप के साथ छोड़ने की वीडियो नहीं बनते। कुछ लोगों के सवाल रहते कि आप क्यों नहीं बनाते। अभी देखिए 35 मिनट में हमने 2 सांप पकड़े, तीसरा कॉल है तो वहाँ पर जाना पड़ता है, तो अक्सर वीडियो नहीं बनते। और ये सांप ऐसे ही घास में बैठा था इसलिए मिला। और लगभग 3 महीने का ये बच्चा है और इस तरह से अंदर जाता हुआ दिखाई देगा। देखिए इसलिए उसको नज़दीक से देखा नहीं तो पता भी नहीं चलता सांप है। झाड़ी झंकाड़ इसका पसंदीदा जगह है, वहीं पर उसको सुरक्षित जगह पर छोड़ा है। बाय दोस्त।
हमारे वीडियो आपको अच्छे लगते हैं तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन बटन भी दबाएं और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये जानकारी पहुंचने के लिए शेयर कीजिए। धन्यवाद।